बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? ठीक है। सल्लल्लाहु ताला अला हबीबिही मुहम्मद वसल्लम। आज मैं आपको खांसी बलगमी के बारे में बताऊंगा। अदरक का 3 माशा शहद खालिश 1 तोले में मिलाकर खाने से बहुत फ़ायदा होता है। दोबारा सुन लें कि अदरक का रस 3 माशा शहद खालिश 1 तोला में मिलाकर खाने से बहुत फ़ायदा होता है। दूसरा टोटका है कि रीठे के छिलकों को बारीक पीसकर छान लें। रीठे के छिलकों को बारीक पीसकर छान लें। 4 रत्ती से 1 माशा तक शहद मिलाकर खिलाएं, अफाका होगा। तीसरा इसमें बहुत आसान सा है इलाज कि अदरक के रस में शहद मिलाकर पीना खांसी, दमा और बलगम के अखराज में मुफीद है। दोबारा सुन लेंगे, अदरक के रस में शहद मिलाकर पीना खांसी, दमा और बलगम के अखराज में बहुत मुफीद है। बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।